एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एक बिल्ली जिसका नाम मोनी था और एक बतख जिसका नाम साबो थी, रहती थीं। मोनी और साबो की दोस्ती पूरे गांव में मशहूर थी। मोनी पूरे दिन आराम करती और दूध पीती, जबकि साबो तालाब में तैरती और पानी के खेल खेलती। एक दिन साबो ने मोनी से कहा, मोनी, तुम हमेशा ज़मीन पर रहती हो, क्या तुम कभी पानी में आकर तैरोगी? मोनी ने मुंह बिचकाते हुए कहा, बतख जी, हम बिल्लियां पानी से डरती हैं, ये हमारे बस की बात नहीं। साबो मुस्कुराई और बोली, डरने की क्या बात है, मैं तुम्हें सिखाऊंगी, आओ तालाब के पास चलें। मोनी ने हिचकते हुए साबो का हाथ थामा और तालाब के किनारे पहुंच गई। साबो ने उसे धीरे धीरे पानी में उतरने को कहा। पहले मोनी ने एक पंजा डाला, फिर दूसरा। ठंडा पानी लगते ही मोनी ने कहा, अरे, यह तो मज़ेदार है। साबो ने उसे तैरने के गुर सिखाए। थोड़ी ही देर में मोनी पानी में उछल कूद करने लगी। उस दिन के बाद